अरुण राजभर जी, भ्रष्टाचार का ये इतना गंभीर मामला है, लेकिन सरकार की गंभीरता उतनी नजर नहीं आ रही है। ये परसेप्शन बन रहा है। अरुण राजभर जी, देखिए, जब यह मामला सरकार के संज्ञान में आया तो क्या सरकार ने गंभीरता दिखाई कि नहीं दिखाई? सरकार ने तमाम अधिकारियों को लगा करके, तमाम एजेंसियों को लगा करके तहकीकात किया कि नहीं किया? और ऐसे लोग गिरफ्तार कहां से हो रहे हैं? मजे की बात यह है, ये लोग बंगाल से गिरफ्तार होते हैं, संरक्षण वहां कौन देता है इन लोगों को? ये लोग झारखंड से गिरफ्तार होते हैं, वहां संरक्षण इनको कौन दे रहा? तमाम इनके जो सुराग है, देखिए असली बात क्या है, ये लोग असली बात बता नहीं रहे। इनकी डीलरशिप चल रही है, ये समाजवादी पार्टी के नेताओं की या समाजवादी पार्टी के जो पदाधिकारी हैं उनकी डीलरशिप श्री अखिलेश यादव से चल रही। जब तक उनको फायदा दे रहे थे तब तक वो साइलेंट थे, जब फायदा देना बंद कर दिए तो बोलना शुरू कर दिए। आज 8 साल से इनको ये जान रहे हैं कि 8 साल से चल रहा है, ये आपके चैनल पर भी बोल रहे हैं आकर 8 साल से। तो क्या 8 साल से पहले आप लोग साइलेंट क्यों थे? क्यों नहीं आवाज उठाए? इसका मतलब कि आप लोग उसमें मिले हुए थे, आप लोगों का धंधा उसमें चल रहा था, आप लोग मिलजुल करके कमा रहे थे। जब कमाई बंद हो गया, वो रास्ता किसी और की तरफ चला गया, तो आप चिंता बढ़ गई कि अब मेरा धंधा कैसे चलेगा। विषय ये है कि कार्रवाई नहीं हो रही। गया बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो रास्ता किस ओर चला गया? नहीं, अब आप देखिए, ये लोग कह रहे हैं कार्रवाई नहीं हो रही। अब आप बताइए कि कार्रवाई हो रही कि नहीं हो रही है? इतने लोगों के ऊपर मुकदमे लिखे गए, ईडी ने एक एक खाते को तहकीकात बढ़िया से कर रही है। खाते में पैसा कौन दिया, कहां से दिया, कितना निकाला, कितने की जमीन रखा। अब बात आ रही है बुलडोजर चलाने की। बुलडोजर कैसे चलेगा? जब जांच हो जाएगी कि नहीं, ये अवैध तरीके से इनका महल बना हुआ है, नक्शा अवैध तरीके से पास हुआ है। आप आज के डेट में अभी पता चल जाए जांच एजेंसी को कि अवैध तरीके से नक्शा है, कल बुलडोजर पहुंच जाएगी। अब ये बात नहीं है, अब ये समाजवादी पार्टी दूसरी तरफ ले जाना चाहती है। अभी बताइए कि आजम खान साहब जेल में किसके कार्यकाल में गए? कार्रवाई इनकी सरकार में उनके खिलाफ क्यों नहीं हुई? गलत तो किसकी सरकार में किए थे? या इनके सरकार में जितने समाजवादी पार्टी में जितने भ्रष्टाचार हुए उसके उजागर आज क्यों हो रहे हैं? अरे